हेलो एवरीवन, टुडे वी विल स्टार्ट चैप्टर नंबर 8, द सेल, द यूनिट ऑफ लाइफ, क्लास 11। नाउ स्टडी ऑफ फॉर्म स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन ऑफ सेल इज कॉल्ड साइटोलॉजी। व्हाट इज साइटोलॉजी? द स्टडी ऑफ सेल, स्टडी ऑफ सेल, सो दिस इज कॉल्ड साइटोलॉजी। इन द साइटोलॉजी वी स्टडी अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ सेल, कंपोजिशन ऑफ सेल। ओके, तो इन द साइटोलॉजी वी रीड अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ सेल एंड कंपोजिशन ऑफ द सेल। इट मीन्स द स्टडी ऑफ सेल इज कॉल्ड साइटोलॉजी। सेल इज द स्ट्रक्चर एंड फंक्शन यूनिट ऑफ लाइफ। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि द सेल, this is a structural and functional unit of life. In unicellular organism, amoeba, paramecium, yeast, bacteria, single cell perform all the essential function of life. Now paramecium, yeast, bacteria, single cell perform all the essential function of the life. Okay, so unicellular organism it means single cell organisms, amoeba, paramecium, yeast and bacteria, these are the example of single cell organism. The single cell perform all the essential function of the life. So unicellular organism it means they are made of one single cell. So that's why they perform all the essential function like digestion, excretion, respiration by the single cell. And when we talk about the multicellular organism, different kind of tissue perform different function and have division of labor. So in the multicellular organisms, we have different types of tissues and we have different types of tissue, so their function is differ from each other. So it means ki they have different functions and they have the division of labor, because in the multicellular organism, multi means more than one cell, so when they have more than one cells, so that's why the division of labor is occur in the multicellular organism. Antoine Leeuwenhoek first saw and described the life cell. So who discovered the life cell? So the life cell discovered by the Antoine Leeuwenhoek. Robert Brown. Now next, the Robert Brown discovered the nucleus. The nucleus is discovered by the Robert Brown. Mathenius, Sheldon and Schwann in 1983 proposed the cell theory. So first of all, cell theory is given by Sheldon and Schwann, and this cell theory it means ki jo new cells hai, this is arises from the pre-existing cell. So new cell arise from the pre-existing cell. So it means ki jo, this is the cell theory. According to the cell theory, new cell, for example, this is our parent cell. Okay, when this parent cell further divided into two daughter cells, so these new cells are developed from the pre-existing cell. So this is the cell theory, which was later modified by the Rudolf Virchow. So first of all, cell theory given by the Sheldon and Schwann, after that it is modified by the Virchow. So what is the Virchow theory? According to Virchow, all living organism are composed of cell and product of cell. So all living organism are composed of cells and product of cell. So composed of cell it means ki they jo new organism, new cell hai, it is jo new cell hai wo kisse bani hui hai, pre existing cell se. So jo composed of cell, all organism, unicellular organism, it is composed of single cell. Okay, multicellular organism composed of more than one cell. So all organisms are composed of cells and product of cell. So this is the product of a pre-existing cell. All cell arises from the pre-existing cell. So this is the Virchow cell theory, according to Virchow. Now we study about the prokaryotic cell and eukaryotic
सेल. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल? तो फर्स्ट ऑफ ऑल, इन द प्रोकैरियोटिक सेल मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस इज एब्सेंट एंड इन द यूकैरियोटिक सेल मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस इज प्रेजेंट. ओके, तो मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस इज, इट मींस कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट इन द यूकैरियोटिक सेल बट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज एब्सेंट इन द प्रोकैरियोटिक सेल. सेकंड, सेल्स आर स्मॉलर इन साइज एंड इन द यूकैरियोटिक सेल सेल्स आर लार्जर इन साइज. नाउ थर्ड, सिंगल क्रोमोसोम इज प्रेजेंट एंड मोर देन वन क्रोमोसोम इज प्रेजेंट. तो इन द प्रोकैरियोटिक सेल only single chromosome is present and in the eukaryotic cell jo chromosome hai it is present in the nucleus and nucleus is surrounded by the nuclear membrane. okay, so that it means ki more than one chromosome. so in the eukaryotic cells they have a chromatin structure more than one chromosome. Now, when we talk about next point, the membrane-bound organelles are absent and membrane-bound organelles are present. It means ki membrane-bound organelles, for example, Golgi body, mitochondria, they are absent in prokaryotic cells and membrane-bound organelles are present like Golgi body, mitochondria, ye sab kis mein present hai? Eukaryotic cell mein present hai but prokaryotic cell mein absent hai. Shape and size of cells varies greater according to their position and function. So shape and size of cell, we know that ki in the multicellular organisms they have more than one cell. All cells are different from their each other. Okay, some cells are big in size and some are small in size. For example, when we talk about neuron, so this is a big size, large cell hai. And when we talk about RBC, so this is a small cell. So it means ki jo shape hai aur size hai wo vary karta hai in the multicellular organism mein greatly according to their position and function. So what is the position and what is the function of the cell? Ye unki shape aur size pe vary karta hai. Mycoplasma is the smallest cell and largest isolated cell in the is the ostrich egg. So when we talk about which is the smallest cell, so this is the mycoplasma. Mycoplasma is the smallest cell and what is the largest cell? So largest cell is ostrich egg. The shape of cell may be cuboid, columnar, polyclonal, thread like or irregular. These are the shape of cell. Now, prokaryotic cell. First of all, hum prokaryotic cells ko describe karenge. Prokaryotic cells are represented by bacteria, blue green algae, mycoplasma and PPLO. So what is the example of ये प्रोकैरियोटिक सेल्स? बैक्टीरियल, ब्लू ग्रीन एल्गी, माइकोप्लाज्मा एंड पीपीएलओ. दे मल्टीप्लाई रैपिडली एंड वेरी इन साइज ग्रेटली. वो मल्टीप्लाई होते हैं और वेरी करते हैं साइज में. बैक्टीरियल सेल्स मे बी बैसिलस रॉड शेप, फोकस स्फेरिकल, विब्रियो कॉमा शेप एंड स्पैरिलम स्पाइरल शेप. तो जो बैसिलस है इज द रॉड शेप लाइक दिस. ओके, दिस इज द रॉड शेप. कोकस स्फेरिकल, दिस इज द स्पैरिकल इन शेप. विब्रियो कॉमा लाइक स्ट्रक्चर. ओके, एंड नाउ स्पाइरम यानी स्पाइरल स्ट्रक्चर. ओके, दीज आर द डिफरेंट स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया. नाउ ऑल प्रोकैरियोटिक सेल्स हैव सेल वॉल सराउंडिंग द सेल मेम्ब्रेन एक्सेप्ट इन माइक्रोप्लाज्मा. तो व्हेन वी टॉक अबाउट द प्रोकैरियोटिक सेल, तो सेल वॉल इज प्रेजेंट इन द प्रोकैरियोटिक सेल और एक्सेप्ट माइक्रोप्लाज्मा. माइक्रोप्लाज्मा बेसिकली इट इज अ प्रोकैरियोटिक सेल बट इट डज नॉट हैव द सेल वॉल. ओके, माइक्रोप्लाज्मा इट इज अ एक्सेप्शन. ओके, नाउ
जेनेटिक मटेरियल इज नेकेड. जेनेटिक मटेरियल कैसा होता है? नेकेड होता है क्योंकि इसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है. द प्लाज्मिड डीएनए इन सम बैक्टीरिया प्रोवाइड सम स्पेशल फीचर लाइक रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक. द प्लाज्मिड डीएनए, प्लाज्मिड डीएनए इट इज अ सीक्वेंस ऑफ डीएनए. तो इट प्रोवाइड अ स्पेशल फीचर, और विच फीचर? दिस फीचर इज रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक. एंटीबायोटिक के अगेंस्ट क्या होता है? इसमें रेजिस्टेंस डेवलप होती है किसके थ्रू? प्लाज्मिड डीएनए के थ्रू. सेल ऑर्गेनल्स लाइक माइटोकॉन्ड्रिया, गॉल्जी बॉडी एक्सेट्रा आर एब्सेंट इन प्रोकैरियोटिक सेल. जस्ट बिफोर वी लर्न अबाउट द प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक डिफरेंट. इन द डिफरेंट वी लर्न अबाउट द ऑल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स आर एब्सेंट इन द प्रोकैरियोटिक सेल. तो दीज आर द माइटोकॉन्ड्रिया, गॉल्जी बॉडी आर एब्सेंट इन प्रोकैरियोटिक सेल बिकॉज दे आर द मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स. A specialized differentiated cell membrane called mesosomes is the characteristics of prokaryotic cell. So in the prokaryotic cells, mesosomes are present. Okay? Now, basically bacteria is divided into two. First is gram-positive bacteria and second is gram-negative bacteria. And when we stain them crystal violet, so if it gain stain, so this is gram positive bacteria. If a bacteria does not gain any stain, so this is gram negative bacteria. In bacterial cell, a chemically complex cell envelope is present. तो बैक्टीरियल सेल के अंदर सेल एनवेलप प्रेजेंट है. एंड बेसिकली दिस सेल एनवेलप इज मेड अप ऑफ थ्री कंपोनेंट्स की जो थ्री लेयर्स है. द थ्री लेयर्स इज फर्स्ट लेयर इज ग्लाइकोकैलेक्स, सेकेंड लेयर इज मिडिल वन सेल वॉल, एंड द थर्ड लेयर इज इनर मोस्ट सेल मेम्ब्रेन. दीज आर द three layers which is present into the cell envelope. Yeah, we can say that cell envelope is consist of three layer. First is glycocalyx, cell wall, and third is cell membrane. Now first we study about the glycocalyx. Now glycocalyx may be as loose sheet in some bacterial cell slime layer. In other bacteria, glycocalyx may be thick and tough called capsule. So when glycocalyx arrange in as a loose sheet, okay, in some bacteria, so it is called as a slime layer. When bacteria jab ye thick and tough cell ke roop mein form mein arrange hogi, so this is called capsule. Okay, now plasma membrane is a semi-permeable having mesosomes in the form of vessels, tubules and lamella. We know that plasma membrane is also called selectively permeable membrane because it allows some particles. Ye some particles ko hi allow karti hai cell ke andar. Otherwise, that's why it is called a selectively permeable membrane. So plasma membrane is semi-permeable having mesosomes. What is present? Mesosomes is present. We know that ki mesosomes abhi humne upar bhi dekha tha, in the form of vessels, tubules and lamella. So mesosomes kis form mein present hoga? Vesicles, tubules and lamella ke form mein present hoga. Ab wo mesosomes kis mein help karega? It helps in the cell wall formation. This is the first point ki what is the mesosomes. मीजोसोम्स की किसमें हेल्प करें? व्हाट इज द फंक्शन ऑफ मीजोसोम्स? तो द फर्स्ट फंक्शन ऑफ मीजोसोम्स इज इट हेल्प इन द सेल वॉल फॉर्मेशन. सेकेंड इज डीएनए रेप्लिकेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टू डॉटर सेल्स. तो सेकेंड क्या करेगा? डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करेगा, और डीएनए के डिस्ट्रीब्यूशन टू डॉटर सेल्स में भी क्या करेगा? ये हेल्प करेगा. Now,
मोटाइल बैक्टीरिया सेल कंटेन फ्लैजिला. तो व्हेन फ्लैजिला, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गन. फ्लैजिला एंड सीलिया बोथ आर, ये जो फ्लैजिला और सीलिया है ये दोनों लोकोमोशन में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं. तो जो मोटाइल बैक्टीरिया है, मोटाइल इट मीन्स कि इट कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. तो बाय विच ऑर्गन दे कैन मूव, तो द फ्लैजिला. दिस इज अ ऑर्गन विच कैन हेल्प इन द मूवमेंट ऑफ बैक्टीरिया. ओके, तो बैक्टीरिया सेल कंसिस्ट कंटेन फ्लैजिला. और बेसिकली जो फ्लैजिला है इट इज कंपोज्ड ऑफ फिलामेंट, हुक एंड बेसल बॉडी. तो जो फ्लैजिला है, सीलिया एंड फ्लैजिला बोथ आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड दे आर हेल्प इन द लोको मोशन. वो किसमें हेल्प करते हैं? लोको मोशन के अंदर हेल्प करते हैं. और जो ये फ्लैजिला है बेसिकली किससे मिलकर बना होता है? फिलामेंट, हुक एंड बेसल बॉडी. पिलाई एंड फिम्ब्रेन आर द अदर सरफेस स्ट्रक्चर. दे हेल्प द बैक्टीरिया टू अटैच विद द होस्ट एंड अदर सब्सटेंस. तो जो पिलाई एंड फिम्ब्रेन है ये हेल्प करते हैं बैक्टीरिया को अटैच होने में, होस्ट सेल से और अदर सब्सटेंसेस से अटैच होने में हेल्प करते हैं. नाउ नेक्स्ट, इन द प्रोकैरियोट राइबोसोम्स आर अटैच विद सेल मेम्ब्रेन हैविंग टू सब यूनिट्स 50 एंड 30 टू टुगेदर 70 एस प्रोकैरियोटिक राइबोसोम. तो राइबोसोम बेसिकली, राइबोसोम डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, टू यूनिट्स. फर्स्ट यूनिट इज 70 एस यूनिट एंड सेकेंड इज 80 एस यूनिट. ओके, नाउ 70 एस यूनिट फर्दर डिवाइडेड इंटू 50S एंड 30S सब यूनिट्स. ओके, एंड वेन दे फॉर्म टूगेदर एंड दे मेक अ 70S राइबोसोम. ओके, नाउ राइबोसोम आर साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट की फ्रॉम विच इज द साइट नोन एज द प्रोटीन सिंथेसिस. तो द राइबोसोम इज नोन एज द प्रोटीन साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. राइबोसोम अटैच विथ मैसेंजर आरएनए टू फॉर्म अ चेन कॉल्ड पॉली राइबोसोम. नाउ रिजर्व मटेरियल इन प्रोकैरियोटिक सेल्स आर प्रेजेंट इन साइटोप्लाज्मा एज सेल इंक्लूजन बॉडीज. ओके, जो वेन वी टॉक, जो बैक्टीरियल सेल है, बैक्टीरियल सेल के अंदर जो रिजर्व मटेरियल है वो किस फॉर्म में प्रेजेंट रहता है? सेल इंक्लूजन बॉडीज के फॉर्म में क्या रहता है? प्रेजेंट रहता है. विच में कंटेन, अब उसमें क्या क्या हो सकता है? विच में कंटेन फॉस्फेट ग्रैन्यूल्स, ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स, ये सब उसमें हो सकता है. गैस वैक्यूल्स आर फाउंड इन ब्लू ग्रीन एल्गी, पर्पल एंड ग्रीन फोटो सिंथेटिक बैक्टीरिया. ओके, नाउ यूकैरियोटिक सेल. पहले हमने क्या पढ़ा था? प्रोकैरियोटिक सेल. अब हम स्टडी करेंगे अबाउट द यूकैरियोटिक सेल. यूकैरियोटिक सेल आर प्रेजेंट इन प्रोटिस्टा, प्लांट, एनिमल एंड फंगाई. तो दीज आर द एग्जांपल ऑफ यूकैरियोटिक सेल. साइटोप्लाज्म इज डिवाइडेड इनटू टू कंपार्टमेंट ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स. We know that in the eukaryotic cells, membrane-bound organelles are present. Okay, so that's why when membrane-bound organelles are present, तो जो cytoplasm है, it is divided into compartment. Okay, now, so the cell contain well-organized nucleus with nuclear membrane. In the previous, जो difference थे हमने कहा था कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस इज एब्सेंट इन प्रोकैरियोटिक बट इट इज प्रेजेंट इन द यूकैरियोटिक बिकॉज न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट इन द यूकैरियोटिक सेल. ओके, तो दैट्स व्हाई वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस इज प्रेजेंट इन द यूकैरियोटिक सेल. द जेनेटिक मटेरियल्स आर अरेंज्ड इन क्रोमोसोम. प्लांट सेल्स डिफर इन हैविंग सेल वॉल. ओके, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन प्लांट सेल एंड एनिमल सेल. तो व्हेन प्लांट सेल्स डिफर इन हैविंग सेल वॉल प्लास्टिड लार्ज सेंटर वैक्यूल. ओके, तो प्लांट सेल में क्या क्या प्रेजेंट है? सेल वॉल इज प्रेजेंट इन द प्लांट सेल.
प्लास्ट इज प्रेजेंट इन टू द प्लांट सेल्स, लार्ज सेंटर वैक्यूल इज प्रेजेंट इन टू द प्लांट सेल, बट दे ऑल आर एबसेंट इन टू द एनिमल सेल. बट वॉट इज प्रेजेंट इन टू द एनिमल सेल? एनिमल सेल हैव सेंट्रियोल्स. ओके, एनिमल सेल्स में क्या प्रेजेंट है? सेंट्रियोल, बट इट इज एबसेंट इन टू द प्लांट सेल. ओके, नाउ दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट सेल. दिस इज द लार्ज वैक्यूल. ओके, ये क्या है? लार्ज वैक्यूल है. एंड दिस इज द सेल वॉल और माइक्रो माइटोकॉन्ड्रिया गोल्जी एपरेटस ऑल आर प्रेजेंट. एंड न्यूक्लियस, दिस इज प्रेजेंट एट द पेरी नियर टू द पेरीफेरी. ये कहां पे प्रेजेंट होता है? पेरीफेरी के नियर में होता है, नॉट प्रेजेंट एट द सेंटर, बिकॉज बिग वैक्यूल इज प्रेजेंट. दैट्स वाई न्यूक्लियर क्या हो जाता है? शिफ्ट हो जाता है एट द पेरीफेरी. नाउ दिस इज द एनिमल सेल. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ एनिमल सेल. एंड इन द एनिमल सेल द न्यूक्लियस इज प्रेजेंट एट द सेंटर. ओके, बिकॉज यहां पे कोई बहुत ज्यादा बिग वैक्यूल प्रेजेंट नहीं है. एंड दिस इज द सेंट्रियोल. ये क्या है? सेंट्रियोल. तो यहां पे क्या प्रेजेंट है? सेंट्रियोल. नाउ when now we talk about the animal cell. Cell membrane is composed of lipid that are arranged in by layer. Okay, तो जो cell membrane है, first of all cell organ हम पढ़ेंगे cell membrane. तो basically जो cell membrane है, it is consist of lipid and protein. Okay, and lipid are arranged in the by layer. बेसिकली लिपिड किस में अरेंज रहते हैं? बाई लेयर. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन. दिस इज द लिपिड बाई लेयर. ये एक लेयर है लिपिड की, एंड दिस इज द अनदर लेयर ऑफ लिपिड. तो लिपिड बाई लेयर, लिपिड अरेंज इन अ टू लेयर, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड लिपिड बाई लेयर. द लिपिड कंपोनेंट इज मेनली कंपोज ऑफ फॉस्फोग्लिसरेट. फॉस्फोग्लिसरेट्स, तो जो लिपिड है उसमें क्या प्रेजेंट है? फॉस्फोग्लिसरेट्स. लेटर इट वॉज फाउंड दैट प्रोटीन इज ऑल्सो प्रेजेंट इन सेल मेम्ब्रेन. तो अभी मैंने आपको बताया कि सेल मेम्ब्रेन बेसिकली कंसिस्ट ऑफ लिपिड एंड प्रोटीन. तो प्रोटीन भी इसमें क्या होता है? प्रेजेंट होता है. रेशियो ऑफ प्रोटीन एंड लिपिड वेरीज इन डिफरेंट सेल्स. सभी सेल्स में रेशियो दोनों का डिफर होता है. मेम्ब्रेन प्रोटीन मे बी इंटरनल और पेरिफेरल. कि जो मेम्ब्रेन प्रोटीन है वो कुछ तो इंटरनल होते हैं और कुछ पेरिफेरी पे भी होते हैं. इंटरनल प्रोटीन्स रिमेन्स बरीड इन मेम्ब्रेन, बट पेरिफेरल प्रोटीन लाइज ऑन द सरफेस. जो इंटरनल प्रोटीन्स होते हैं वो मेम्ब्रेन के अंदर तक होते हैं. जैसे दिस इज द इंटरनल प्रोटीन. ओके, ये कहां है? ये इंटरनल प्रोटीन है जो पूरी मेम्ब्रेन के अंदर तक है, बरीड है. नाउ एंड जो ये है कौन सा है? दिस इज द पेरिफेरी प्रोटीन. ये कहां पे होते हैं? एट द सरफेस. सिंगर एंड निकोलसन इन 1972 प्रपोज फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. तो दिस मोज़ेक, दिस स्ट्रक्चर इज ऑल्सो कॉल्ड द फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. ओके, तो दिस इज द लिपिड बाई लेयर मॉडल. अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल द क्वासी फ्लूइड नेचर ऑफ लिपिड इनेबल्स लेटरल मूवमेंट ऑफ प्रोटीन विद इन द बाई लेयर ऑफ लिपिड्स. तो ये जो लिपिड्स की बाई लेयर में जो प्रोटीन्स का मूवमेंट होता है, दिस इज अ फ्लूइड मोज़ेक मॉडल. द मेन फंक्शन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल अक्रॉस इट. जो मेन फंक्शन है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, यानी सेल मेम्ब्रेन का, वो क्या है? ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल्स. मॉलिक्यूल्स को क्या कर रही है? ट्रांसफर कर रही है. एंड दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन. नाउ हियर, यहां पे कौन से टू फंक्शन? एक्टिव ट्रांसपोर्ट एंड पैसिव ट्रांसपोर्ट. तो ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल्स कर रही है, तो बाय द टू प्रोसेस. टू प्रोसेस कौन से हैं? एक्टिव ट्रांसपोर्ट प्रोसेस एंड पैसिव ट्रांसपोर्ट प्रोसेस. तो जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट के अंदर है, द ट्रांसपोर्ट इन्वॉल्व्स एन एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी बाय द सेल.
तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट के अंदर हमें क्या चाहिए? एनर्जी, एक्सपेंडिचर ऑफ एनर्जी बाय द सेल डू नॉट स्पेंड एनर्जी इन पैसिव ट्रांसपोर्ट. पैसिव ट्रांसपोर्ट में कोई एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, एक्टिव के अंदर एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है. इट अकर्स अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट. और ये कैसी होती है? अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट. बट पैसिव क्या होती है? दिस ट्रांसपोर्ट इज ऑलवेज अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट. तो ये कैसे मूव करेगी? हाई कंसंट्रेशन टू लो कंसंट्रेशन मूव करेगी अकॉर्डिंग टू कंसंट्रेशन ग्रेडियंट. बट ये सेम मूव नहीं शो करती. इट इज अ रैपिड प्रोसेस एंड इट इज कंपैरेटिवली स्लो प्रोसेस. तो ये कैसा होता है? रैपिड होता है. और जबकि पैसिव कैसा होता है? स्लो प्रोसेस होता है. नाउ द मूवमेंट ऑफ वॉटर फ्रॉम हायर कंसेंट्रेशन टू लोअर कंसेंट्रेशन बाय द डिफ्यूजन इज कॉल्ड ऑस्मोसिस. वी नो दैट वॉट इज ऑस्मोसिस. द मूवमेंट ऑफ वॉटर फ्रॉम हायर कंसेंट्रेशन टू लोअर कंसेंट्रेशन बाय द डिफ्यूजन इज कॉल्ड ऑस्मोसिस. सेलवॉल इज प्रेजेंट इन प्लांट सेल्स एंड फंगाई. तो वेयर इज सेलवॉल प्रेजेंट? प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है, फंजाई में प्रेजेंट होती है. एल्गी हैव सेल वॉल मेड अप ऑफ सेल्यूलोज. एल्गी में भी सेल वॉल प्रेजेंट है बट वो किसकी बनी हुई है? सेल्यूलोज की. गैलेक्टिन्स एंड मिनरल्स लाइक कैल्शियम कार्बोनेट इन अदर प्लांट्स. इन अदर प्लांट इट कंसिस्ट ऑफ सेल्यूलोज, हेमी सेल्यूलोज, पैक्टिन एंड प्रोटीन. अदर प्लांट्स में किस किस की बनी हुई होती है? सेल्यूलोज की, हेमी सेल्यूलोज की, पैक्टिन की एंड प्रोटीन की. प्राइमरी सेल वॉल ऑफ यंग प्लांट्स इज कैपेबल ऑफ ग्रोथ विच डिमिनिशिंग इन नेचर सेल्स. सेकेंडरी सेल वॉल इज फॉर्म ऑन इनर साइड ऑफ द सेल. तो दिस इज द प्राइमरी सेल वॉल. ओके, दिस इज द प्राइमरी सेल वॉल एंड देन दिस इज द सेकेंडरी सेल वॉल. ठीक है, तो जो प्राइमरी सेल वॉल है यंग प्लांट्स में क्या प्रेजेंट होती है? हमारे प्राइमरी सेल वॉल. और ये किसमें हेल्प करती है? इट इज कैपेबल ऑफ ग्रोथ. ग्रोथ होती जा रही है और जब वो ग्रोथ बहुत ज्यादा होती जाती है फिर बाद में ये किसमें कन्वर्ट होती जाती है कि मेजर सेकेंडरी सेल वॉल इज फॉर्म इनर साइड. तो जो हमारे बहुत जैसे हम कहते हैं दिस प्लांट इज 500 इयर्स अगो प्लांट, कि ये 500 इयर्स पहले का प्लांट है, तो वो हम आइडेंटिफाई करते हैं, मेजर करते हैं बाय द सेकेंडरी ग्रोथ से कि भाई कितनी सेकेंडरी ग्रोथ है. तो हम ये मेजर कर सकते हैं कि प्लांट कितना ओल्ड है. प्लाज्मोडेस्माटा कनेक्ट्स द साइटोप्लाज्म ऑफ नेबरिंग सेल्स. जो प्लाज्मोडेस्माटा है वो कनेक्ट्स रहता है साइटोप्लाज्म ऑफ नेबरिंग सेल के. एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम ऑफ सेल इंक्लूड्स एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी कॉम्प्लेक्स, लाइसोसोम, वैक्यूल्स. दीज आर द सेल ऑर्गेनेल्स. वी नो दैट एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिस इज अ सेल ऑर्गेनेल, गॉल्जी कॉम्प्लेक्स दिस इज ऑल्सो अ सेल ऑर्गेनेल्स, लाइसोसोम्स एंड वैक्यूल्स दिस इज ऑल्सो अ सेल ऑर्गेनेल्स. ओके, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ये किसका स्ट्रक्चर है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का स्ट्रक्चर है. दिस इज द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आर ट्यूबुलर स्ट्रक्चर स्कैटर्ड इन द साइटोप्लाज्म. ये देखो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, दिस इज द ट्यूबुलर स्ट्रक्चर. ओके, एंड स्कैटर्ड इन द साइटोप्लाज्म. साइटोप्लाज्म के अंदर ये फैला हुआ रहता है. रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बियर्स राइबोसोम ऑन इट्स सरफेस. RER इज इन्वॉल्व इन प्रोटीन सिंथेसिस एंड सिक्रीशन. स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम डज नॉट बियर राइबोसोम ऑन इट्स सरफेस. SER इज इन्वॉल्व लिपिड सिंथेसिस एंड स्टीरॉयड हॉर्मोन. देखो यहां पे बेसिकली इन दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ओके, तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम फर्दर डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स. वन इज रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, एंड सेकेंड इज स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इट मीन्स कि रफ सरफेस कैसी है? रफ है. एंड रफ सरफेस ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ
राइबोसोम. इट मीन्स कि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इट कंसिस्ट ऑफ राइबोसोम. कि राइबोसोम्स अकर ऑन द सरफेस ऑफ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. बट व्हेन वी टॉक अबाउट द स्मूथ सरफेस, दिस इज अ स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, देयर इज नो राइबोसोम. ओके, तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम्स आर एब्सेंट, बट रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम्स आर present. And basically what is the function of ribosomes? Ribosomes ka kya function hai? Which is the site of protein synthesis? Ribosome, this is the site of protein synthesis. To jo rough endoplasmic reticulum hai iske andar ribosome kya karega? Protein ka synthesis karega. Aur jo smooth endoplasmic reticulum hai isme kiska synthesis hoga? लिपिड का. जो प्रोटीन जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ये किसका सिंथेसिस करेगी? लिपिड का सिंथेसिस करेगी और स्टीरॉइडल हार्मोन्स का सिंथेसिस करेगी. नाउ नेक्स्ट इज सेल ऑर्गेनेल इज गॉल्जी एपरेटस. जो नेक्स्ट हमारा सेल ऑर्गेनेल है दिस इज गॉल्जी एपरेटस. गॉल्जी एपरेटस वॉज फर्स्ट ऑब्जर्व बाय कैमिलो गॉल्जी इन 1898 नियर न्यूक्लियस. न्यूक्लियस के पास में हमने क्या फाइंड आउट किया था? गॉल्जी एपरेटस. दे कंसिस्ट ऑफ मैनी फ्लैट डिस्क शेप सैक्स एंड सर्टेनली स्टैक पैरेलल टू ईच अदर. तो वहां पे क्या क्या प्रेजेंट है? डिस्क शेप सैक प्रेजेंट है, सिस्टर्ने प्रेजेंट है. ओके, तो गॉल्जी एपरेटस परफॉर्म द फंक्शन ऑफ पैकेजिंग ऑफ मटेरियल एंड इट्स ट्रांसपोर्टेशन. दिस इज द फंक्शन ऑफ गॉल्जी एपरेटस. क्या है? पैकेजिंग ऑफ मटेरियल एंड इट्स ट्रांसपोर्टेशन. अ नंबर ऑफ प्रोटीन सिंथेसाइज बाय राइबोसोम्स आर मॉडिफाइड इन द सिस्टर्ने ऑफ गॉल्जी एपरेटस. गॉल्जी एपरेटस इज द साइट ऑफ सिंथेसिस ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन एंड ग्लाइकोलिपिड. तो दिस इज द इंपॉर्टेंट कि गॉल्जी एपरेटस क्यों इंपॉर्टेंट है? दिस इज द साइट ऑफ सिंथेसिस ऑफ ग्लाइकोप्रोटीन एंड ग्लाइकोलिपिड. This is the structure of Golgi apparatus. This is the cisterna and these are the cis phase and this is the trans phase. Now we completed our cell membrane, endoplasmic reticulum and Golgi apparatus. Next chapter mein hum lysosome vacuoles ko study karenge. Thank you.